हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ पैनासोनिक के ओल्ड मॉडल स्पीकर जो पहले चलते थे। 3 वे स्पीकर ये हमारे। इसका डैक तो नहीं है हमारे पास, लेकिन ये स्पीकर है हमारे पास। इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। इसका आज आपको साउंड टेस्ट देंगे हम पूरा, और इसकी बताएंगे कि हमने ये स्पीकर इसको रिपेयर कैसे किया, इसमें कौन से ट्यूटर यूज किए और इसमें मिड कौन सी लगाई है, एम्पलीफायर कौन से किस पे चला रहे हैं। पूरी जानकारी आज आपको मिलेगी, तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज छोटे से इंट्रो के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अपने एम्पलीफायर को हम ऑन कर लेते हैं। तो ये हमारा एम्पलीफायर ऑन हो गया है। ये इसका ब्लूटूथ मोड आ चुका है, ब्लूटूथ कनेक्ट हो चुका है। तो चलिए नॉन कॉपीराइट सॉन्ग चला लेते हैं, जिससे कि हमारी वीडियो में कॉपीराइट ना आ जाए। तो दोस्तों आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा, स्टेप बाय स्टेप आपको साउंड टेस्ट दूंगा, जिससे आपको साउंड की क्वालिटी समझ में आए। सबसे पहले मैं आपको इसकी ट्रैवल और इसकी वोकल टेस्ट कराता हूँ, उसके बाद मैं इसकी बेस टेस्ट कराऊंगा। तो चलिए हम सॉन्ग को स्टार्ट कर लेते हैं। इसकी ट्रैवल टेस्ट और वोकल के लिए हम ये सॉन्ग चला लेते हैं NCS का नॉन कॉपीराइट। आवाज़ स्लो है, थोड़ी सी आवाज़ बढ़ा लेते हैं। बताइएगा आपको साउंड क्वालिटी कैसे लगी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये है हमारे जो इसमें हमने ट्विटर यूज़ किए। दोस्तों मैं आपको इसकी ग्रिल खोल के दिखाता हूँ कि स्पीकर का जंप कैसा है और हमने इसके मिड के लिए कौन सा स्पीकर यूज किया है। चलिए इसकी ग्रिल खोल लेते हैं। दोनों की ग्रिल खोल लेते हैं। मैं एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, थोड़ा मुश्किल होता है। तो ये है हमारे स्पीकर। चलिए आपको फिर सॉन्ग स्टार्ट कर देता हूँ। ज़रूर बताइएगा आपको क्वालिटी कैसी लग रही है इसकी। ये हमारी ट्रैवल है, देख सकते हैं आप। ये 0, ये 25%, ये 50%, ये 75% और ये 100%। और ये हमारी बेस है। और ये हमारी वॉल्यूम है। हम 50% वॉल्यूम और बेस 60-70 पे है और ट्रैवल 100। क्वालिटी सुनिए खाली आप।
तो दोस्तों देखा आपने कि साउंड क्वालिटी कैसी है। चलिए मैं आपको थोड़ी सी बेस की साउंड टेस्ट दिखा देता हूँ कि बेस की क्वालिटी कैसी आती है इसमें हमारी। और ये हमारे 3 वे स्पीकर है। इसमें 3 इंच का मिड लगा है और 2 ट्विटर लगे हैं। और इसका जो सबवूफर है, जो वूफर है मतलब, वो 6.5 इंच का है। तो दोस्तों इसकी बेस टेस्ट कर लेते हैं। चलिए सॉन्ग स्टार्ट कर लेते हैं। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपको बेस की क्वालिटी कैसी लगी। दोस्तों आप इसको सुनते समय हेडफोन का यूज़ ज़रूर करिएगा, तभी आपको बेस की क्वालिटी समझ में आएगी। क्योंकि मैं फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो फ़ोन का माइक अच्छे से ऑडियो को रिकॉर्ड नहीं कर पाता।